चलना है। अच्छा आप पे चलना है। जी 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 जी। अच्छा हुण ऑन हो गया है? नहीं हुण चलेंदे पे हो तुसी? मैं नंबर ते मिलावना ते तां ही सुनना। अच्छा बहुत ज़रूरी है। हाँ
पहले वो गेड़े वाला होंदा है? हाँ पहले गेड़े वाला होंदा। अच्छा ये हुण केड़े हुण चैन कुप्पी वाला। चैन कुप्पी वाला है। हाँ ते एदे कोई खराबी होवे तो खराबी आपे आप ठीक कर लेंदे? हाँ आप कर लेंगे। ठीक है 50 साल हो गया। हाँ 50 साल। ते जेड़ी आ तुसी चक्की लाई हुई है इनू 50 साल हो गए। ए पुड़ा वाली चक्की दा रिवाज ही रह गया। ये तो बड़ा औखा काम है। जी आ ये चंगे छोटी लम्बी चीज वखरे नहीं चलती। हाँ हाँ ਅਸੀਂ ਆਪੇ ਸੈੱਟ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। सेट आप कर लेंदे हो चला मैकेनिक ही आप हो जी हाँ। ऑपरेटर भी आप हो। जी हाँ ए ਤੁਹਾਡਾ ਉਸਤਾਦ ਕੌਣ ਆਈ ਇੰਜਣ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਸਿੱਖਿਆ जी आ वेख ਚਾਚਾ ਜੀ ਇੰਜਣ ਦੇ ਬਾਰੇ ਦੱਸੋ ਇੰਜਣ ਦੇ ਹਾਈ ਕਰ ਤੇ ਇਹ ਚਾਚਾ ਸ਼ਰੀਫ ਨਾਲ ਦੇ ਵੱਡੇ ਭਾਈ ਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ? रमजान चाचा रमजान ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕਿੰਨਾ ਅਰਸਾ ਇੰਜਣ ਹੈ ਇਸ ਪਾਸੇ ਮੂਵ ਕਰਨਾ? ये अरसा हो गया मैंने कोई 60 साल ਅੱਛਾ 60 ਸਾਲ ਤੁਸੀਂ 60 साल इंजन दे समय ਇੰਜਣ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਕੀਤਾ ਮੈਂ। ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕੋਲ ਸਿੱਖਿਆ ਇੰਜਣ ਚਲਾਉਣਾ? ਅਸੀਂ ਸਿੱਖਿਆ ਜੇ ਵੱਲੀ ਨਹੀਂ ਹਾਂ ਵੱਲੀ ਵੱਲੀ ਲੁਹਾਰ ਹਾਂ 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 ਉਸ ਦੇ ਕੋਲ ਸਿੱਖਿਆ। ਇਹ ਬੜਾ ਔਖਾ ਕੰਮ ਹੈ। ਪਹਿਲੇ ਗੇੜਾ ਪੂਰਾ ਜ਼ੋਰ ਲਾਉਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਗੇੜਾ। ਕੋਈ ਔਖਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤੰਦਾ ਸਮਝਦਾ ਕੋਈ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਹਲਾਏ ਤੋਂ ਬੰਦੇ ਹੋ ਵੈਂਦਾ ਇਹ ਵਤ ਕੁੱਪੀ ਕਦੋਂ ਨਹੀਂ ਯਾਦ ਹੋਈ? ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਵਾਗ ਗਏ ਕੁੱਪੀ ਲਈ ਹੈ ਭਵਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲੇ ਇਸ ਮਨੇ ਭਵਨ ਨਾ ਕਿਲਾਣਾ ਪਹਾੜੀ ਦੇ ਅੱਛਾ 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 ਇਹ ਕਦਾ ਨਹੀਂ ਲਈ ਹੋਣੀ ਉਹਦੇ ਇਹਨੇ ਧੱਕੇ ਲੈਣੇ ਪੈਣ ਕੁੱਪੀਆ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਚਲਾਉਂਦੇ। ਹਾਂ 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 कोई नहीं चलाएंगे ये मुने सर पे चलाइए। ये बड़ा जोर वाला काम है। हाँ बहुत पुराना कदीमी काम है। हाँ पुराना ये इंग्लैंड वाला बनाया हुआ है। ये इंग्लैंड वाले तो बना हुआ है। इतना नहीं बनना है। घरास से तो बाद इंजन आया है तो सर घरास चलाइए। अच्छा घरास चलाया नहीं तो देखे चल। अच्छा घरास चलते देखे है। बात इंजन तो सीखा मैं दाढ़ी मुझको ही नहीं लगती। ठीक हो गया ठीक हो बड़े बड़े मिस्त्री ने कटे। अच्छा अच्छा मैं बहुत काबिल हूँ। वाह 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 मैं सकेसर के बाद पटवारी आज कोई एसपी लगो है। हाँ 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 वो इंजन तो जैन ना खलोंदा। अच्छा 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 वो मैं खला रहा। वाह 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 उस 400 रुपया देता मैं आखा नहीं लेना नहीं लेना है। क्या बात है अल्लाह देता डब्बा। हाँ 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 वो जवानी चांद उसले मिस्त्री। अच्छा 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 हाँ गुलाम रसूल मर गया तो देता बजिंदा। दोस्तों वेखो ना साडा जेड़ा वसेब है ये आ जेड़ा यू से मार यू से बोली नहीं। हाँ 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 मार ना दे बढ़ के आज मिस्त्री। हाँ ना तुझे ना चला ना ही चढ़या ना मैं मन सरगो दवाना पे लारी लाया ने ला के मैं चला देता। वाह वाह दाने दे दरे लगे पे और इंजन हुन जनाब चलदा पिया है। ए साडी सकाफत साडी मईशत मैं इसमें समझाइए वजी चुआवा मैं आ जड़ी है करनी है। वाह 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 ये जरी बड़ी औखी होंदी है ओदे दंदे करने। जड़ी औखी नहीं होंदी एक एक मैं बैठा मोड़ फिरदा बच्चा चिटिया दाड़िया नुका वो हने सीधे जड़िया वो निकाल कोई नहीं। ये ऐसा 17 मन घंटे कड्डे ने। वाह वाह 17 मन मुकाबले तो बिल्कुल पूछ। हां 17 मन आटा। हां 1 घंटे कड्डया कमाल लोग ना रेस्टोरेंट त्या वीदा ये हुन ना वो भी दा हथाई कड्डा 17 मन घंटे 17 मन घंटे। वाह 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 ओ दिहाड़े बाद कोई मिठाई भी खा दी है? नहीं कोई नहीं जेड़ा। हां कोई नहीं मुकाबला होते यूना लगो है। हां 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 उन्हें कड्डया 8 से 9 मन तुसी 17 मन कड्डया। वाह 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 बड़े लोग हो यार। शादी आई शादी। हां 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 शादी 40 बोरी आई। हां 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 वो अजे सादर आए अजे उदे आई। हां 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 अच्छा 2 बोरी काट छोड़ा तो वो 1 बोरी कड्डे। अच्छा मुकाबला लगा रिया। हां बड़ी गल है बड़ी गल दोस्तों और हाथ गया। हां और गंगो इंजन ने चाया ना। हां मेरे होना एक नहीं सही तीन वादे एक आ राड लगे रहे लगता है सारे बात हुन मैं 28 साल में काम कीता इंजन वाला मैं दर्द नहीं होया। ये मोटरसाइकिल डट्ठा 2-4 बजे उस तबाह किया मैंने कि मैं ना मुहड़ता। दोस्तों ये साडे मेहनत कश ये साडा सरमाया है और साडी इस जेड़ी देहाती सकाफत है ओदा एक अहम हिस्सा है। पहले घरास होंदे आन 60-70 साल पहले 80 साल पहले घरास होंदे आन पीटर आ गए। पहले पीटर जेड़े ले आए ना काले बागे तो लांदे पासे मैं नाता है इस वेले उससे पीटर आ उस तो 10 साल है पीटर आ। ए साडी सकाफत दा अहम हिस्सा है। ए साडे इंजीनियर ए अनपढ़ इंजीनियर